करो स्टार्ट, इसको सुनो। पाकिस्तानी फिल्म देखी हूँ, उसमें जो आवाज़ें होती हैं कि कुछ साउंड जो होता है ना थोड़ा टच होता है कहीं ना कहीं। तो ऐसा है कि अब पुलिस मुकाबला है, घोड़े भाग रहे, पुलिस वाले पीछे फायरिंग करते हुए घोड़े भाग रहे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, चूतिया चूतिया मादर चौथ चूतिया, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, डाकू भाग रहे, घर में लगा ताला, ताला तोड़ने वाला, लड़ लड़ अंदर से घुसे भी मदर चौथ चूतिया चूतिया, फिर वहां से डाकू भागे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, फिर फायरिंग, हेलीकॉप्टर आ गया ना, हेलीकॉप्टर ने ग्रेनेड गिरा, इन्होंने बंदूका निकाला, भुसड़ी का फटा जाके फिर भागे, बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए, मदर चौथ चूतिया चूतिया, पुलिस वाले की गोली लगी तो एम्बुलेंस भी आती, गाड़ू गाड़ू गाड़ू। अब घोड़े भागते हुए जा रहे हैं ना, बड़े हुए अब घोड़ा रुका, घोड़े ने कहा माँ की चू। अब ये खुशी में फायर कर रहे, मदर चौथ मदर, गधे की लगी, गधा बोला बहुत